अभी झुका के मोबाइल अब यूज़ करना बंद करें पहले, ठीक है ना, ताकि ये प्रॉब्लम आपकी आगे नहीं बढ़े, ठीक है। और ये कंधा देखना, ये डाउन है, इस कंधे के बल आप हल्का सा जैसे टेक लेके बैठते हो, बैठते हैं ऐसे। ऐसे लेवल पर देखो, शोल्डर में कोई प्रॉब्लम नहीं दिखाई देगी, ठीक लगेगा। जब भी रिलैक्स पोजीशन में आएंगे तो हल्का सा गहरी सांस लें। पेट की बल आप देख लो, पेट की बल पेट शराब प्रेस करेंगे, आप बाहर है, आप बाहर है, गहरी सांस लें, ढीला छोड़ें, अगेन गहरी सांस लेंगे, ढीला छोड़ेंगे, हाँ छोड़ें, रिलैक्स, अगेन ढीला छोड़ें, अगेन ढीला छोड़ें, बस बस ठीक है। अभी आप सीधे हो जाओ, गहरी सांस लेंगे और ऊपर, बस हाथों में कहीं कुछ पेन नहीं, हाथों में कोई दिक्कत नहीं। गहरी सांस लें, बस बस ठीक है ना। अभी आपको पूरी इस स्पाइन पूरी लो, कोई तकलीफ, गहरी सांस लें, ढीला छोड़ें, अगेन गहरी सांस लें, ढीला छोड़ें, ठीक है।
सपोर्ट ले लो मेरी तरफ, इस तरफ, इस तरफ। सपोर्ट और आगे, और आगे, ठीक है। आपको वैसे पकड़ लेंगे और छोड़े, गहरी सांस लें, धीरे छोड़े, लाइन छोड़े, इस साइड आती ऐसे करो, गहरी सांस लें, ढीला छोड़े, बस ठीक है। ऐसे ऐसे सिंपल, गर्दन को मूवमेंट करें, गर्दन मूवमेंट करें, हाँ पीछे ले जाएं, पीछे लेके जाएं, नीचे, साइड बेंड करेंगे। कहीं किधर कोई तकलीफ हो रही है? यहाँ पर ऐसा, पहले से क्या डिफरेंस है? पहले से क्या अंतर है? पहले से ठीक, पहले से ठीक है? पहले से गर्दन कुछ अभी लग रही है? लग रही है? एक आपको सर्वाइकल एक्सटेंशन की एक्सरसाइज बता दो, और ठीक है गर्दन आगे झुका के आप नहीं रखेंगे, ठीक है गर्दन पीछे रखेंगे, हाँ और गहरी सांस लेने की एक्सरसाइज, स्पाइनल एक्सटेंशन, ठीक है ना, और शोल्डर साइड बेंडिंग बैंड के साथ, साइड बेंडिंग राइट हैंड बता सकते हैं, ठीक है।